दोस्तों, अगर आप भी यूज़ कर रहे हैं Realme के P3 Lite 5G को और इस डिवाइस के अंदर या कॉल साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, किसी से आप बात कर रहे हैं तो आपकी आवाज़ उसके पास साफ़ आवाज़ नहीं जा रही है एंड उसकी आवाज़ भी आपके पास साफ़ आवाज़ में नहीं आ रही है, तो आप में कुछ इस तरीके से आपको कंट्रोल सेंटर को ओपन करना है। ओपन कर लेने के बाद आपको कुछ इस तरीके से स्लाइड अप करके आना है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर वॉइस का। अगर ये ऑप्शन ऐसे डिसेबल रहेगा तो आपको ऐसे क्या करना है, इसको इनेबल कर देना। अगर आप में यहाँ पे क्लियर वॉइस ऑप्शन नहीं दिख रहा तो आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके एडिट टाइटल्स पे जाके यहाँ पे इस वाले ऑप्शन को ऐसे करके प्लेस कर लेना, तो आप में भी आ जाएगा। फिलहाल वो सबके फ़ोन में पहले से ही आया रहता है, तो ऐसे ही आपको प्रेस किए रहना है, इसको ऑन कर लेना। तो आप किसी से बात कर रहे होंगे यहाँ पे तो कुछ इस तरीके की आपकी, अगर बिना इसको मान लीजिए आप इसको ऑन नहीं कर रहे हैं तो आपकी आवाज़ अगले के पास कुछ इस तरीके से जाएगी। While you're on a call using the receiver. एंड अगर आप इस वाले सेटिंग्स का यूज कर लेते हैं, इसको ऑन कर लेते हैं, तो आपकी आवाज़ कुछ इस तरीके से जाएगी। While you're on a call using the receiver. तो यहाँ पे आप समझ ही सकते हो कि यहाँ पे आपके Realme के P3 Lite में क्लियर वॉइस का प्रोग्राम कितना अच्छा दिया हुआ है।